बेचारे को चोट लगी है, लाइट के ऊपर ज़्यादा ही चक्कर लगा लिए इसने। मैं बिल्कुल प्यार से हाथ लगा रही हूँ क्योंकि इतने नाजुक होते हैं तितली के पंख, इतने ज़्यादा नाजुक होते हैं ना। देखो ये देखो, ये देखो, पूरी मेरी एक हथेली की जितनी बड़ी है। और ये ना इन सुंदर पहाड़ों में से ना ये तरह तरह के फूल पौधे इधर उधर से आई है ये। तो ये है नेचर का एक तोहफा।